एवरीवन वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज मैं दिखाने जा रही हूँ ये वाला डेयरी मिल्क क्रैकर्स। तो ये क्रैकल्स है। आप मतलब कभी भी नहीं खाया है। आज इसको ओपन करके मैं खाऊंगी। चलो ओपन करते हैं। यम्मी। ये थोड़ा मेल्ट हो चुका है। मैं थोड़ा टेस्ट वन बाइट। ये देखिए, इट्स डिलीशियस। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना जरूर मत भूलना। बाय।